दोस्तों, एक सांड एक गाड़ी के पीछे भागने लगता है जिस गाड़ी में एक गाय को बेचने के लिए ले जा रहा होता है। इस सांड को भागता हुआ देखकर ये ड्राइवर गाड़ी रोक देता है। जैसे ही गाड़ी रुकता है वो सांड दौड़कर उस गाय से कुछ मन ही मन बात करने लगता है और कुछ कहने की कोशिश करता है। लगता है जैसे वो उस गाय को छोड़ने के लिए कह रहा हो, पर वो ड्राइवर इसे अनदेखा करता है और फिर से गाड़ी चलाने लगता है। गाड़ी चलाने के बाद ये सांड फिर से गाड़ी के पीछे भागने लगता है। फिर कुछ समय के बाद ड्राइवर कुछ सोचता है और गाड़ी को रोक लेता है। फिर से सांड ड्राइवर के पास पहुंच जाता है। ड्राइवर को लगता है कि इस गाय को छोड़ देना चाहिए। फिर वो ड्राइवर गाय के फार्मर के साथ बात करता है और इस गाय को छोड़ देता है। उस गाय को